5 पक्षी जिनका घर पर आना शुभ संकेत देता है। नंबर 1 कबूतर। कबूतर का आगमन घर में समृद्धि की ओर संकेत करता है। यह मां लक्ष्मी का प्रिय पक्षी माना जाता है, जो आपके घर की आर्थिक स्थिति को मजबूत कर सकता है। नंबर 2 उल्लू। उल्लू व्यक्ति के जीवन में खास घटनाओं का संकेत देता है। इसका आगमन अनहोनी घटनाओं से बचाव करने के लिए भी काम आता है। नंबर 3 गौरैया। घर में चिड़िया के घोंसले का होना खुशियों की ओर संकेत कर सकता है। नंबर 4 कौवा। कौवे का आगमन घर में अच्छे समय की सूचना देता है और यह व्यक्ति के आने वाले दोस्तों या उनके साथ मिलने का संकेत भी हो सकता है। नंबर 5 नीलकंठ। नीलकंठ पक्षी को भगवान शिव का आशीर्वाद माना जाता है।